हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सेमिया बताने जा रही हूँ। स्नैक्स के लिए बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा ये स्नैक्स। ब्रेकफास्ट के लिए नहीं तो इवनिंग टाइम स्नैक्स के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। देखिए यहाँ पे मैंने 2 कप्स ऑफ सेमिया ले लिया है और इस थोड़ा सा ऑयल डाल में इसमें मैंने गोल्डन ब्राउन आने जब तक मैंने यहाँ पे इसे फ्राई कर लिया है, थोड़ा सा भून लिया है। और देखिए यहाँ पे गोल्डन ब्राउनिश हो चुके हैं और इसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और थोड़ा सा फली यहाँ पे मैंने डाल दिया है, राई जीरा, थोड़ा सा हरी मिर्च यहाँ पे मैंने डाल दिया है। सॉरी, मुझे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था यहाँ पे, तो इसीलिए मैं बोलने जा रही हूँ आपको। यहाँ पे मैंने कैरेट, टमाटर, प्याज बारीक काट करके डाल दिया है इसमें, और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, मिर्ची पाउडर थोड़ा सा यहाँ पे डाल दिया है मैंने इसके लिए। थोड़ा सा देखिए मैं यहाँ पे अभी धनिया पाउडर हाफ स्पून डालने वाली हूँ, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा रहेगा। और यहाँ पे 2.5 ग्लास ऑफ वाटर मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है अभी। इसे उबाल आने जब तक पका लेंगे अभी। और देखिए यहाँ पे उबाल आ चुका है और यहाँ पे मैंने सेमिया डाल दिया है। इसे हाई फ्लेम में रखे अभी थोड़ी देर चलाते हुए रहना है। इसका स्वाद बहुत ही अच्छा रहेगा। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि कैसा बना है। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। डोंट फॉरगेट टू प्रेस द हिट द बेल आइकॉन। इसे अभी धीमे आंच में पका लेंगे थोड़ी देर, अभी 5 मिनट्स के लिए। अभी देखिए आपके सामने ये रेडी है, बिल्कुल बहुत ही खुले खुले, बहुत ही अच्छा रहेगा ये। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय।